घर को अच्छे गोटे सुंदर बिलेट आसाला ना हाथ छाड़ा तो इच्छा हो बिलेटा मुझे कौट हल कौन आनी जाना कले आपको लास्ट पर्यटन भिडियो देखा पड़े सहित गोटे शो पीस भी अर्डर करी टीवी। हाय एवरीवन मु शैली वेलकम कर गोटे मिनी ब्लॉग को सकाल सकाल मुझे डालिंब खाऊँ जेहतु मोर भी ऑपरेशन होती तो से मुझे डाइट अच्छी मैंने ये हेल्दी फूड खाऊँ सहित सब फ्रुट्स ग्रीन वेजिटेबल्स हेरिका तो आपण मैंने भी खातु निजे सुस्थ रुहतु आठ मुझे चा बनाऊली मोर घर लोकों मामा बापा समस्ते खाइबे बोली सहित जेहेतु राउत बाबू एत ड्यूटी कर शीत काकर भी मुझे चा बनाई देती से पीबे बोली चा तो बास मुझे बेस्ट कम्प्लीमेंट भी दौली कहीं आज बहुत भल देखा जाऊे तो मुझे कहती कि नजर लगी तुम एत सुंदर देखा देन से कहले हो से खुशी नियो तुम भी टे चा पी दियो बट मु चा पीएनी टिके ना जस्ट टेस्ट करदेली कि एक्चुअली मुझे केमी चा बनई तार जस्ट 3 घंटा पर मोर पलि आसा गोटे बढ़िया पार्सलटे जोटा कि मुझे एक्साइटेड खोलता एक्चुअली कौन अच्छी बोली मुझे एत सारा जेहतु पार्सल ऑर्डर कर मुझे भी कन्फ्यूज कि मुझे कौन सब ऑर्डर कर कहीं आम होम डेकोर टे सब चलती टीवी यूनिट डेकोरेशन सब शो पीसेस दरकार पड़ुची से सब जिन मुझे तो एका थे ऑर्डर कर देती तो मुझे कन्फ्यूज तो गोटे बड़ा सुंदर बिलेटे वाला जोटा कि बहुत क्यूट लगुच प्राइस हिसाब से टिके साइज छोट अच्छी बट मुझे भावुली बहुत बड़ हम बोली से जहाँ भी हो क्यूट तो लगुच बहुत माँ बिल्ली सत्ता बिल्लीटा छुआटा बिलेटा बहुत क्यूट है लगुच पूरा रियल गोटे बिलेटे बसी दोली बोली जब आप दरकार तो कमेंट करूँ ये मुझे लिंक देदेवी देन शोक उठला मो ननंद टाइम हो गला जीवार से मो बड़ ननंद घर को जाऊँच पुणी आसवे केते दिन पर जनानी ये अपा भी पड़े ता भर मोर पुणी इवनिंग आउ गोटे पार्सल मुझे रिसीव कली सब किसी से टीवी यूनिट शो पीसेस डेकोरेशन सब चलती बॉक्स भितर गोटे थी एक्चुअली सेलोटे जोटा कि अलरेडी यूज हो सारी कौन पे मुझे मुझे जानी ता भर गुड़ा बाहर मोर जाटा मुझे अर्डर करी एमती मिल्क पड़ुवर जोटा कि 3D टाइप रोटे भल लगुला मत मोटा सोपीस ऑर्डर करी टीवी यूनिट इवनिंग जेहतु क्रेविंग होता मोमो खावाई तो बाहर जेहतु मुझे जिनस खाऊनी फास्ट फूड तो घरे मुझे बनई फास्ट टाइम मुझे बनई जोटा पुणी हेल्दी मोमो आटार मोमो मुझे बनई गोल गोल सेप गुड़ा मामा देती और से लंबा सेप गुड़ा मुझे फास्ट टाइम बनाऊँ मुझे भी जापानी कि सतरे फास्ट टाइम भी एत भल मुझे बनई सब जिनस हेल्दी वे बनाई कहीं मुझ सस फस भी बेसी आड किसी करनी पूरा हेल्दी जिनस आपण मैंने घरे ट्राए करूँ बहुत भल लगे तो वीडियो भल लगे लाइक करदे सब्सक्राइब भी करदे।